ହାଇ ହ୍ୟାଲୋ ନମସ୍କାର, ମୁଁ ଚଷମନ୍ତ ଆପଣଙ୍କୁ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛି ବିଙ୍ଗରା ଚ୍ୟାନେଲକୁ। ତ ପୁଣି ଗୋଟେ ସୁନ୍ଦର ଇଣ୍ଟରେଷ୍ଟିଂ ଭିଡ଼ିଓରେ ଆପଣଙ୍କୁ ୱେଲକମ୍ କରୁଛି। ଆଉ ଆଜି ଆମେ ଏ ଭିଡ଼ିଓରେ କ'ଣ କଥା ହେବାକୁ ଯାଉଛେ ନା ମୋଷ୍ଟ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ଇମେଜ୍ ବେସ୍ଡ କୋଶ୍ଚିନ୍, ଠିକ୍ ଅଛି? ତ ଇମେଜ୍ ବେସ୍ଡ କୋଶ୍ଚିନ୍ ଆଜି ଆମେ ଏ ଭିଡ଼ିଓରେ ଡିସ୍କସନ୍ କରିବା, ଯେଉଁ ଆମର ଅପକମିଂ 4070 ନର୍ସିଂ ଅଫିସର ଆମର OSSSC ଏକ୍ଜାମ୍ କଣ୍ଡକ୍ଟ କରିବ, ସେଥିପାଇଁ ଆଜି ଆମେ ଡିସ୍କସନ୍ କରିବା ପାଇଁ ଯାଉଛେ। ଆଉ ଆଗରୁ ଆମେ ଆମ ଚ୍ୟାନେଲରେ ଏମିତି ନର୍ସିଂ ରିଲେଟେଡ୍ MCQ ଆଉ ଇମେଜ୍ ବେସ୍ କୋଶ୍ଚିନ୍ ସବୁ ବହୁତ ସାରା ଡିସ୍କସନ୍ କରିସାରିଲୁଣି। ଯଦି ଆପଣମାନେ ଚ୍ୟାନେଲକୁ ନୂଆ ଅଛନ୍ତି ବା ସେ ଭିଡ଼ିଓ କିଛି ଦେଖିନାହାନ୍ତି, ଯାଇକରି ଆପଣମାନେ ଡିସ୍କ୍ରିପ୍ସନ୍ରେ ସବୁ ଭିଡ଼ିଓର ଲିଙ୍କ୍ ଅଛି, ଯାଇକରି ଦେଖିପାରିବେ। ଆଉ ଆମକୁ ଏମିତି ସପୋର୍ଟ କରିଥାନ୍ତୁ, ଆଉ ଆମେ ଆପଣଙ୍କୁ ଏଇଭଳି ଭାବେ ଭିଡ଼ିଓ ପ୍ରୋଭାଇଡ଼ କରିବୁ। ଆଉ ଯଦି ଭିଡ଼ିଓଟି ଭଲ ଲାଗେ ଆପଣଙ୍କୁ, ତ ଭିଡ଼ିଓକୁ ଲାଇକ୍ କରନ୍ତୁ, କମେଣ୍ଟ କରନ୍ତୁ, ଆଉ ଆପଣଙ୍କ ସାଙ୍ଗମାନଙ୍କ ସହିତ ଆଉ ଆପଣଙ୍କ ଗ୍ରୁପ୍ରେ ସେୟାର କରନ୍ତୁ। ଆଉ ଯଦି କିଛି ଆପଣଙ୍କର କ୍ୱାରି ଅଛି କି କିଛି କୋଶ୍ଚିନ୍ ଅଛି, ଆମ ତଳେ ଡେସ୍କ୍ରିପ୍ସନ୍ରେ ହ୍ୱାଟ୍ସଅପ୍ ଆଉ ଟେଲିଗ୍ରାମ୍ର ଲିଙ୍କ୍ ଦିଆଯାଇଛି, ସେଠି ଯାଇକରି ଆପଣମାନେ ଯୋଡ଼ି ହେଇକରି ଆମକୁ କିଛି ବି କୋଶ୍ଚିନ୍ ପଚାରିପାରିବେ। ଆଉ ଆମର ଏଇ ପେଟିଏମ୍ ଆଉ ଫୋନ୍ପେ ନମ୍ବର୍ ଦିଆଯାଇଛି, ଯଦି ଆପଣଙ୍କୁ ଏଇ ଭିଡ଼ିଓଟି କିଛି ବି ହେଲ୍ପ ଲାଗେ ଦେନ୍ ଆମ ହାର୍ଡ଼ୱାର୍କକୁ ସପୋର୍ଟ କରିବା ପାଇଁ ଆପଣମାନେ କିଛି ବି ଆପଣମାନେ ପେ କରିପାରିବେ। ତ ଠିକ୍ ଅଛି, ସବୁ ଭିଡ଼ିଓ ଭଳି ଆମେ ଏଇ ଭିଡ଼ିଓରେ ମଧ୍ୟ ଆପଣଙ୍କୁ 4 ନମ୍ବର ଆଉ 10 ନମ୍ବରରେ 2ଟି ଇମେଜ୍ ବେସ୍ କୋଶ୍ଚିନ୍ ପଚାରୁଛୁ। ଆଉ ତାର ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ ଯଦି ଆପଣଙ୍କୁ ଜଣା ଅଛି, ଯାଇକି ତଳେ ନିଶ୍ଚିନ୍ତ କମେଣ୍ଟ କରିଦିଅନ୍ତୁ, ଆମେ ଆପଣଙ୍କୁ 100% ରିପ୍ଲାଏ ଦେବୁ। ଆଉ ଯଦି ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ ଆପଣମାନେ ଜାଣିବାକୁ ଚାହୁଁଛନ୍ତି ଦେନ୍ ନେକ୍ସଟ ଭିଡ଼ିଓକୁ ୱେଟ୍ କରନ୍ତୁ, ନେକ୍ସଟ ଭିଡ଼ିଓ ଯେବେ ଆସିବ ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ ଏକ୍ସପ୍ଲେନେସନ୍ ସହ କହିଦେବି, ଠିକ୍ ଅଛି? ଆଉ ଯଦି ଚ୍ୟାନେଲରେ ନୂଆ ଅଛନ୍ତି ଚ୍ୟାନେଲକୁ ଏବେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରନ୍ତୁ ଆଉ ବେଲ୍ ଆଇକନ୍କୁ ଅଲ୍ ରଖନ୍ତୁ। ତ ଆସନ୍ତୁ ଆଜିର ଭିଡ଼ିଓକୁ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିବା। ତ ଠିକ୍ ଅଛି, ଆଜିର ଭିଡ଼ିଓଟି ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିବା ପୂର୍ବରୁ ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ ଗତ ଯେଉଁ ପୂର୍ବ ଭିଡ଼ିଓରେ ଇମେଜ୍ ବେସ୍ କୋଶ୍ଚିନ୍ 2ଟି ପଚାରିଥିଲି, ତାର ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ ଆପଣଙ୍କୁ ରଖୁଛି। ଦେଖନ୍ତୁ କ'ଣ ଦେଇଥିଲା, 2ଟି ଇମେଜ୍ ବେସ୍ କୋଶ୍ଚିନ୍ ଦେଇଥିଲି। ଫାର୍ଷ୍ଟ ଇମେଜ୍ ବେସ୍ କୋଶ୍ଚିନ୍ଟି କ'ଣ ଥିଲା ନା ଆଇଡେଣ୍ଟିଫାଏ ଦ ଇମେଜ୍ ବିଲୋ, ତ ଏଇ ଯେଉଁ ଇମେଜ୍ଟି କ'ଣ ଆପଣଙ୍କୁ କହିବାର ଥିଲା। ତ ଅପସନ୍ କ'ଣ ଥିଲା ନା ଫଟୋଥେରାପି ମେସିନ୍, ନା ରାଡିଏଣ୍ଟ ୱାର୍ମର୍, ନା ଆନେସ୍ଥେସିଆ ମେସିନ୍, ନା ଅକ୍ସିଜେନ୍ ହୁଡ୍ ମେସିନ୍, ଠିକ୍ ଅଛି? ତ ବହୁତ ପିଲା କନଫ୍ୟୁଜିଂ, ମୁଁ ଏଥିପାଇଁ ହିଁ ଏ ଇମେଜ୍ ବେସ୍ କୋଶ୍ଚିନ୍ ଦେଇଥିଲି, କାରଣ ଏ ଇମେଜ୍ ବେସ୍ କୋଶ୍ଚିନ୍ ଆସିବାର ଅଛି, ମେନ୍ଲି ଆପଣଙ୍କୁ କନଫ୍ୟୁଜ୍ ହିଁ କରାଇବ, ଠିକ୍ ଅଛି? ତ ବହୁତ ପିଲା ଭୁଲ ଆନ୍ସର୍ ଦେଇଛନ୍ତି, ବହୁତ ପିଲା ବି ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ ଦେଇଛନ୍ତି। ତ ଯେଉଁମାନେ ଭାବୁଛନ୍ତି କି ଫଟୋଥେରାପି ମେସିନ୍ ହେବ, ତ ଏଇଟା ହେଉଛି ଆମର ଫଟୋଥେରାପି ମେସିନ୍ ଜମା ବି ନୁହଁ। ତ ଆର ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ କ'ଣ, ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ରାଡିଆଣ୍ଟ ୱାର୍ମର୍ ମେସିନ୍, ଠିକ୍ ଅଛି? ତ ଏଇଟା ହେଉଛି ଆମର ରାଡିଆଣ୍ଟ ୱାର୍ମର୍। ଦେଖନ୍ତୁ ରାଡିଆଣ୍ଟ ୱାର୍ମର୍ ଆଉ ଆମର ଫଟୋଥେରାପି ମେସିନ୍ ଭିତରେ ବହୁତ ତର ତଫାତ ଅଛି, ଯେଉଁଟାକି ରାଡିଆଣ୍ଟ ୱାର୍ମର୍ ମେସିନ୍ରେ କ'ଣ ହୁଏ ନା ଆମର ଏଇଠି ଗୋଟେ ଏଇଠି ଆମର ବେବି ଆମର ରଖିବା ପାଇଁ ଗୋଟେ ଷ୍ଟାଣ୍ଡ ଭଳିଆ ଥାଏ, ଯେଉଁଟାକି କଭର୍ ହେଇଥାଏ। ଦେନ୍ ଏଠି ଆମର ଦେଖନ୍ତୁ ଏଠି ଟେମ୍ପରେଚର୍ ଗୋଟେ ମାନେ ଆମର ମନିଟର୍ ହୁଏ, କେତେ ଟେମ୍ପରେଚର୍ ରଖା ହେଉଛି। ଦେନ୍ ଏଉଠୁ ଆମର ମାନେ ତା ପାଇଁ ଗୋଟେ ଲାଇଟ୍ ପଡ଼େ, ଯେଉଁଟାକି ଆମର ୱାର୍ମ ରଖେ, ଠିକ୍ ଅଛି? ଭାବୁଛି ଆପଣମାନେ ବୁଝିପାରିଲେ। କିନ୍ତୁ ଫଟୋଥେରାପି ମେସିନ୍ରେ କ'ଣ ହୁଏ ନା ଏଠି ଆମର ଗୋଟେ ବିମ୍ ଥାଏ, ଯେଉଁଟାକି ଆମର ଲାଇଟ୍ ବିମ୍ ଥାଏ, ଏଠୁ ଲାଇଟ୍ ପଡ଼େ। ମେନ୍ଲି ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ ଦେଖିଦେବି ଇମେଜ୍ରେ, ଏଠି ସିଙ୍ଗଲ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ଥାଏ, ସିଙ୍ଗଲ୍ ଏଲ୍ଇଡ଼ି ଥାଏ, ନହେଲେ ଏଠି ଡବଲ ତା ତଳେ ବି ଆଉ ଗୋଟେ ଏଲ୍ଇଡ଼ି ଥାଏ, ତାକୁ ଡବଲ ଏଲ୍ଇଡ଼ି କୁହନ୍ତି, ଠିକ୍ ଅଛି? ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ ଆଗ ଦେଖିଦେଉଛି ରେଡିଏଣ୍ଟ ୱାର୍ମର୍ର ଆମର ୟୁଜ୍ କ'ଣ। ଦେଖନ୍ତୁ ତ ଦେଖନ୍ତୁ ରାଡିଆଣ୍ଟ ୱାର୍ମର୍ କହିଲେ କ'ଣ ନା ରାଡିଆଣ୍ଟ ୱାର୍ମର୍ ଇଜ୍ ଏ ବଡି ୱାର୍ମିଂ ଡିଭାଇସ୍ ଟୁ ପ୍ରୋଭାଇଡ଼ ହିଟ୍ ଟୁ ଦି ବଡି। ଦିସ୍ ଡିଭାଇସ୍ ହେଲ୍ପ ଟୁ ମେଣ୍ଟେନ୍ ଦ ବଡି ଟେମ୍ପରେଚର୍ ଅଫ୍ ଦି ବେବି ଆଣ୍ଡ ଲିମିଟ୍ ଦ ମେଟାବଲିଜିମ୍ ରେଟ୍। ହିଟ୍ ହାଜ୍ ଏ ଟେଣ୍ଡେନ୍ସି ଟୁ ଫ୍ଲୋ ଇନ୍ ଦ ହିଟ୍ ଗ୍ରେଡିଏଣ୍ଟ ଡିରେକ୍ସନ୍, ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ଫ୍ରମ୍ ହାଇ ଟେମ୍ପରେଚର୍ ଟୁ ଲୋ ଟେମ୍ପରେଚର୍। ଦ ହିଟ୍ ଲସ୍ ଇନ୍ ସମ୍ ନ୍ୟୁବର୍ନ ବେବିଜ୍ ଇଜ୍ ରାପିଡ଼, ହେନ୍ସ ବଡି ୱାର୍ମର୍ସ ପ୍ରୋଭାଇଡ଼୍ସ ଆନ୍ ଆର୍ଟିଫିସିଆଲ ସପୋର୍ଟ ଟୁ କିପ୍ ଦ ବଡି ଟେମ୍ପରେଚର୍ କନଷ୍ଟାଣ୍ଟ। କ'ଣ କହିଲା ନା ଆମର ରେଡିଆଣ୍ଟ ୱାର୍ମର୍ କ'ଣ କରେ ନା ଆମର ବଡିକୁ ଆମର ମେନ୍ଲି ନ୍ୟୁବର୍ନ ବେବି ଯେତେବେଳେ ଆମର ବାଥ୍ ହୁଏ ବା ଜନ୍ମ ହୁଅନ୍ତି, ସେତେବେଳେ ଆମେ ତାଙ୍କର ବଡି ହିଟ୍ ଲସ୍ କରିବା ପାଇଁ ହିଟ୍ ଲସ୍ ବହୁତ ହୁଏ। ତ ସେଥିପାଇଁ ଆମର ଗୋଟେ ତାଙ୍କର ଟେମ୍ପରେଚର୍ ମାନେ ଗୋଟେ ନର୍ମାଲ୍ ରହିବା ପାଇଁ ବା ମନିଟର୍ ରହିବା ପାଇଁ ବା ଗୋଟେ ମେଣ୍ଟେନ୍ ରହିବା ପାଇଁ ଆମେ କ'ଣ କରୁ ନା ତାଙ୍କୁ ୱାର୍ମର୍ ମେସିନ୍ରେ ରଖୁ ବା ରେଡିଆଣ୍ଟ ୱାର୍ମର୍ ମେସିନ୍ରେ ରଖୁ, ଯେଉଁଟାକି ଆମର ତାଙ୍କର ଟେମ୍ପରେଚର୍କୁ ମେଣ୍ଟେନ୍ କରେ, ଠିକ୍ ଅଛି? ତ ମଦର୍ ୱୁମ୍ ଭିତରକୁ ଆସିଛନ୍ତି, ତ ତାଙ୍କର ବହୁତ ହିଟ୍ ଲସ୍ ହୁଏ, ତ ସେଥିପାଇଁ ଆମକୁ ରେଡିଆଣ୍ଟ ୱାର୍ମର୍ ୟୁଜ୍ କରିବାକୁ ପଡ଼େ, ଯେଉଁଟାକି ତାଙ୍କୁ ଆମର ମେନ୍ଲି ବଡି ଟେମ୍ପରେଚର୍ ମେଣ୍ଟେନ୍ କରିବା ପାଇଁ ହେଲ୍ପଫୁଲ୍ ହୁଏ, ଠିକ୍ ଅଛି? ତ ଭାବୁଛି ଆପଣମାନେ ବୁଝିପାରିଲେ। ତ ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ ଦେଖାଇ ଦେଉଛି ଯେଉଁଟାକି ଆପଣ ମନରେ ଡାଉଟ୍ ଥିଲା କି ଫଟୋଥେରାପି ମେସିନ୍ କ'ଣ। ଦେଖନ୍ତୁ ଫଟୋଥେରାପି ମେସିନ୍ କ'ଣ ନା ଏଇଟା ହେଉଛି ଦେଖନ୍ତୁ ସିଙ୍ଗଲ୍ ବିମ୍ ବା ସିଙ୍ଗଲ୍ ଲାଇଟ୍ ଫଟୋଥେରାପି, ଏଇଟା ଯଦି ଆମର ଗୋଟେ ଅଛି, କିନ୍ତୁ ଏଠି ଦେଖନ୍ତୁ ଏଠି 2ଟା ଅଛି, ଏଠି ଗୋଟେ, ଏଠି ଗୋଟେ, ଏଠି 2ଟା, ଠିକ୍ ଅଛି? ତ ତାକୁ ଆମେ କ'ଣ ବୋଲି କହିବା ନା ଡବଲ୍ ବିମ୍ ଫଟୋଥେରାପି। ତ ଫଟୋଥେରାପିରେ କ'ଣ ହୁଏ ମେନ୍ଲି ଆମର ଜଣ୍ଡିସ୍ କେସ୍ରେ ଫଟୋଥେରାପି ଦିଆ ହୁଏ। ତ ଜମା ବି କନଫ୍ୟୁଜ୍ ହେବେନି, ଆମର ଫଟୋଥେରାପି ମେସିନ୍ରେ ଏଇଭଳି ଲାଇଟ୍ ଥାଏ, କିନ୍ତୁ ଆମର ଯେଉଁ ରହିଲା ରାଡିଆଣ୍ଟ ୱାର୍ମର୍, ଏଠି ତା'ର ଥାଏ ଟେମ୍ପରେଚର୍ ମନିଟର୍ କରିବା ପାଇଁ, ଆଉ ଏଠି ଗୋଟେ ୱାର୍ମର୍ ଯେଉଁଟା ଆମର ଲାଇଟ୍ ପଡ଼େ ସେଇଟା ଥାଏ। ତ ଜମା ବି କନଫ୍ୟୁଜ୍ ହେବେନି, ଠିକ୍ ଅଛି? ତ ଆମେ ଚାଲ ନେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ଯିବା। ତ ନେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ଯେଉଁଟାକି ପୂର୍ବ ଭିଡ଼ିଓର 12 ନମ୍ବରରେ ଥିଲା, ତ ବହୁତ କନଫ୍ୟୁଜିଂ ଥିଲା। ଦେଖନ୍ତୁ
आइडेंटिफाई द स्कीम प्लान और प्रोग्राम लॉन्च बाय द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। तो यही जो लोगो थिला आपन को चिन्हिबार थिला कि ए लोगोटी कौन, तो बहुत पिला मैक्सिमम पिला एड्स और एचआईवी देइछंती। तो कहि रखुची एड्स और एचआईवी इज रॉन्ग आंसर, ठीक अछि, जमा भी एड्स एंड एचआईवी हबो नाही। तो एड्स एंड एचआईवी रो लोगो केमिति मु आपन को भी देखै देबी, देखंतु एटा कौन आर राइट आंसर इज दैट इज पीपीटीसीटी। पीपीटीसीटी कौन ना प्रिवेंशन ऑफ पेरेंट टू चाइल्ड ट्रांसफर ट्रांसमिशन ऑफ एचआईवी, ठीक अच्छे। कौन कहला ना आमर पेरेंट टू आमर चाइल्ड ट्रांसफर हेबनी एचआईवी, तो से आम यहाँ हूँ तार लोगो बा तार इमेज, ठीक अच्छे। तो एड्स एचआईवी केमी ना सिंगल रिबन, सिंगल रेड रिबन है आम एड्स एचआईवी। तो आपको मुझे देखे दूसरी जमा भी कन्फ्यूज हो जो मैंने भी रंग आंसर देते एवं मन रखुद जमी जमा भी भूलेंगे, देखे दूसरी आपको एड्स भी मन रखुद आप। तो देखु यहीटा हूँ कौन ना यहाँ हूँ एड्स लोगो, ठीक अच्छे, एड्स और एचआईवी लोगो जोटा कि सिंगल रिबन, सिंगल रेड रिबन जोटा कि एड्स लोगो। तो जमा ही भूलिए नहीं, तो चलो आज वीडियो को स्टार्ट करवा। तो ठीक अच्छे आज वीडियो को स्टार्ट करवा। आज फर्स्ट क्वेश्चन आपंपा देखो कौन अच्छी ना नेम ऑफ द आर्टिकल, ये इमेज देटा कहार इमेज आपको कहार अच्छी। तो देखो ऑप्शन ऑप्शन कौन दे ना मायोडिसेक्शन सीजर ना एपिसोटोमी सीजर ना कॉर्ड कटिंग सीजर ना कॉर्ड मायोसीजर। कन्फ्यूजिंग क्वेश्चन, सब कन्फ्यूजिंग क्वेश्चन, जमा भी व्यस्त होबेनि। ऑप्शन देखंतु इमेज देखंतु तापर कमेंट जदि करंतु जदि आपनकु राइट आंसर जणा अछि। तो देखंतु आर राइट आंसर कोन हबो दैट इज ए इमेज टी कोन दैट इज आमर ऑप्शन सी इज द राइट आंसर दैट इज कॉर्ड कटिंग सीजर, ठीक अछि। बाबू जी आपने जानते यहाँ कौन हुए ना आमर कॉर्ड कटिंग यूज हुए। तो आपको मुझे देखे दूसरी इमेज टी आगे मन रखु। तो देखो तार एक्सप्लेनेशन मुझे आपको देखे दूसरी अम्बिलिकल सीजर और कॉर्ड सीजर्स आर डिजाइंड स्पेसिफिकली टू कॉर्ड द अम्बिलिकल कॉर्ड आफ्टर डिलीवरी। दीज सीजर्स आर टाइपिकली हैंड हेल्ड मानुअली इंस्ट्रूमेंट विथ टू थीन भेरी वाइड ब्लेड्स विथ लार्ज राउंडेड ब्लंट टिप्स दैट स्लाइड पास्ट इच अदर। कौन कहला ना अम्बिलिकल सीजर आम कौल डिजाइन होता है ना जो आफ्टर बाथ अम्बिलिकल कॉर्ड को कट करने डाइसेक्शन करने यूज हुए। यहाँ गोटे मानुअली आमको हाथ में करवाक पड़े जोटा कि हैंडल को धरिकी आम जो तार जो थीन ब्लेड रहा वाइड ब्लेड रहा आमको मानने कट करा अम्बिलिकल कॉर्ड को हेल्प हुए, ठीक अच्छे। तो यहाँ आमर जोटा कि रहा कौन राइट आंसर इज कॉर्ड कटिंग सीजर और अम्बिलिकल कॉर्ड कटिंग सीजर, ठीक अच्छे। तो बाबू जमा भी भूलेंगे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन को जीवा, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो दुई नंबर कौन दे। तो दुई नंबर क्वेश्चन देखो दुई नंबर क्वेश्चन कौन दे ना दिस कंडीशन इज कॉल्ड। तो देखो इमेज टी देखो ये इमेज टी ये इमेज टी आम कौ कंडीशन कहू आप कमेंट करार अच्छे। देखो इमेज टी कौन है ना मोर यो दुईटा फिंगर भितर स्किनटा रहा से लगि जा, ठीक अच्छे। तो कौन आम कह तो ऑप्शन देखो ऑप्शन कौन दे ना पॉलीडैक्टिली ना सिंडैक्टिली ना ब्राकीडैक्टिली ना क्लिनोडैक्टिली, ठीक अच्छे। तो आपको जब राइट आंसर जाना तो तले निश्चित कमेंट कर दिंतु आई ऑप्शन चारिटर फुल्ली एक्सप्लेनेशन आपको करदेवी जमी आप जमा भी आगे कन्फ्यूज हे ना, ठीक अच्छे। तो वीडियो को बिना स्किप करके लास्ट जाए देखो। तो ये राइट आंसर कौन हम दैट इज ऑप्शन बी इज द राइट आंसर दैट इज सिंडैक्टिली, ठीक अच्छे। तो आई सब ऑप्शन रुक कहीदे एक्सप्लेनेशन देखो पॉलीडैक्टिली कहले कौन देखो पॉलीडैक्टिली कहले आमर जब एक्स्ट्रा फिंगर हो तो आम कौन कह पॉलीडैक्टिली, ठीक अच्छे। पॉलीडैक्टिली जोटा कि मोर दैन फाइव फिंगर जोटा कि फाइव फिंगर रु जदि आम अधिका हो टोज रे हो कि हैंड रे हो, ठीक अच्छे, देन आम कौन कह पॉलीडैक्टिली मन रखु ना निजे एवं नोट कर खाता कलम लिखिक रखु। तो पॉलीडैक्टिली मान है जब आम अधिका फिंगर रोज फाइव फिंगर रु अधिका फिंगर रोच देखो जी आम रहा कौन ना जी आम मानने बुढ़ा आंगुठ एपट रहा जोटा कि आम कौन कह रेडियल और प्रीएक्सियल जोटा कि देखो एपटर अच्छी आमर गोटे एक्स्ट्रा आंगुठी जोटा कि सेन्ट्राल अच्छी देखो सेन्ट्राल कहे आम मिडिल पर्सन जब आम गोटे एक्स्ट्रा आंगुठी रहा देन कह सेट्राल पॉलीडैक्टिली देन जदि रहा आमर एपटे काणी आंगुठी एपटे आम कौन बोली कह दैट इज पोस्ट एक्सियल अल्नार, ठीक अच्छे। पोस्ट एक्सियल पॉलीडैक्टिल कहवा और अल्नार पॉलीडैक्टिल बोली कहवा, ठीक अच्छे। तो पॉलीडैक्टिल आप बुझीगले नेक्स्ट देखो नेक्स्ट कौन देखिए जोटा कि राइट आंसर होता है सिंडैक्टिली। सिंडैक्टिली कौन सिंडैक्टिली कहले आम सम और ऑल फिंगर्स और टोज
होली और पार्शियली यूनाइटेड। ठीक अच्छे कौन हुए ना सिंडाक्टिल रे कौन हुए ना आम टोज हो कि फिंगर हो तार जो आम रहा आमर जो दुईट फिंगर भितर जो एरिया रहा सीधा कौन हुए ना पूरा क्लोज हो जाए लगि जाए। देखो ये आम सिंडाक्टिल टाइप टाइप दे देखो आप इनकम्प्लीट आ गए कम्प्लीट। देखो आमर यहाँ थी जो राइट आंसर होता इनकम्प्लीट थी जोटा कि अधा लगी किंतु जदि पूरा लगी जाए दुटा फिंगर ताको आम कौन बोल कहाना कम्प्लीट सिंडाक्टिल। ठीक अच्छे भाई आपने बुझीपारे जोटा कि आम दुईट फिंगर भितर टोटाल गैप नथिबो जोटा कि लगी जाए आम कौन बोल कहू दैट इज सिंडाक्टिल। ठीक अच्छे तो नेक्स्ट जीवा नेक्स्ट देखो तो ब्राकिडाक्टिल देन ब्राकिडाक्टिल कौन ब्राकिडाक्टिल हूँ शॉर्ट फिंगर और टोज। ठीक अच्छे आमर जब आंगुठी पाद आंगुठी और हाथ आंगुठी आम जब छोट हो गोटे गोटे जगह ताको आम कौन बोल कह दैट इज ब्राकिडाक्टिल। ठीक अच्छे नॉर्मली आमर जमी फिंगर थाए सेमती नईगरी गोटे गोटे आंगुठी छोट हो जाए जोटा कि आम कौन कहू ना ब्राकिडाक्टिल। ठीक अच्छे तो भाजपा आप बुझीपारे निश्चिंत नोट कर रखुद इंपोर्टेंट क्वेश्चन। ठीक अच्छे तो नेक्स्ट क्वेश्चन जीवा नेक्स्ट क्वेश्चन देखो कौन क्लिनोडाक्टिल तो क्लिनोडाक्टिल कौन क्लिनोडाक्टिल जोटा कि आम ऑप्शन में था तो क्लिनोडाक्टिल कौन ना दैट इज इरेगुलर साइज ऑफ फिंगर। ठीक अच्छे मेनली आम कौन हुए मेनली आम काणी आंगुड़ीटा इफेक्ट हुए जोटा कि क्लिनोडाक्टिल तो क्लिनोडाक्टिल कह कौन ना इरेगुलर फिंगर साइज। ठीक अच्छे देखो आम ये कौन है मेनली देखो सब आंगुठर ठीक अच्छे बाकी देखो ये लिटिल फिंगर जोड़ा आम काणी आंगुठी रहा देखो काणी आंगुठी कौन हो पूरा कर्व होटा कि इरेगुलर जोटा कि आम बोन रेप आम इरेगुलर हो जाए आम कौन बोल कहू दैट इज क्लिनोडाक्टिल। ठीक अच्छे तो जमा भी भूलेंगे तो एक सबूर गोटे नोट कर रखुद जमी आपजाम पूर्व आपको टी ओभरलुक कर जापरेंगे। ठीक अच्छे तो आम नेक्स्ट क्वेश्चन को जी नेक्स्ट क्वेश्चन देखो जोटा कि इंटरेस्टिंग क्वेश्चन अच्छी आइडेंटिफाई द रिफ्लेक्स सोन इन द फोटोग्राफ। देखो ये इमेज टी भलसे देखो आईटा कौ रिफ्लेक्स आपको कहार अच्छे कमेंट्रे। ठीक अच्छे तो मुझे आपको ऑप्शन टी देखे ऑप्शन टी देखो यहाँ टोनिक नेक रिफ्लेक्स ना पाराचूट रिफ्लेक्स ना मोरो रिफ्लेक्स ना रूटिंग रिफ्लेक्स। ठीक अच्छे तो यहाँ आम कौ रिफ्लेक्स बेबी ठीक अच्छे देखो ये कौन हो ना ये गोटे बेबी अच्छी जी कि आर्म आउ लेग माने एक्सटेंड कर करदे आमर वाइड कर करदे तो आम कौन बोली कह। ठीक अच्छे तो आम कौन बोली कह जब आपको राइट आंसर जना तो तेज़ निश्चिंत कमेंट कर दिंतु तो आर राइट आंसर कौन हम दैट इज ऑप्शन सी इज द राइट आंसर दैट इज मोरो रिफ्लेक्स। ठीक अच्छे तो मोरो रिफ्लेक्स जोटा कि पिलाने सडन मैंने का पड़जे कौन करते ना हाथ आउ गोड़ को एक्सटेंड कर दिखते तो आम कौन बोली कहू ना मोरो रिफ्लेक्स। ठीक अच्छे तो ये रूटिंग रिफ्लेक्स कौन रूटिंग रिफ्लेक्स हूँ जोटी की आम जदि बेबी किसी चीक को हाथ मार गालू को हाथ मार से बेबी कौन कर हेड को टर्न कर हेड को तुम पट को टर्न कर जोटी स्टिमुलस होती को टर्न करको आम कौन बोली कहू ना रूटिंग रिफ्लेक्स। तो मन रखु गोटे सर्ट नोट कर निश्चिंत रखिपारे देन आम टोनिक नेक रिफ्लेक्स कौन टोनिक नेक रिफ्लेक्स होची जितेबले कौन हुए ना आमर बेबी हेड जितेबले गोटे पट को टर्न करे सेतेबले तार गोटे आर्म स्ट्रेच हो जाए आ गोटे आमर बेंड हो जाए। ठीक अच्छे तो भाजी आप बुझीपारे तो आपको मुझे देखे दूसरी देखूँ तो मोरो रिफ्लेक्स कहले कौन देखूँ एक्सप्लेनेशन रे द मोरो रिफ्लेक्स इज ए नॉर्मल रिफ्लेक्स फॉर एन इन्फेंट व्हेन ही और सी इज स्टार्टल्ड और फील्स लाइक दे आर फॉलिंग। ठीक अच्छे जोटा कि आप कहली जदि डर लगे कि पड़ जाऊँच से आर्म को एक्सटेंड कर दिखते जोटा कि कौन बोल कहो ना मोरो रिफ्लेक्स द इन्फेंट विल हाव ए स्टार्टल्ड लुक एंड द आर्म्स विल फाइलिंग फ्लाइंग आउट साइडवेज विथ द पाम्स ऑफ एंड द थम्स फ्लेक्सड आबसेन्स अफ द मोरो रिफ्लेक्स इज इन न्यूबॉर्न इन्फेंट्स इज अबनॉर्मल एंड मे इंडिकेट एन इंजुरी और डिजीज। तो बेबी मानक आम सबुठी आम मोरो रिफ्लेक्स देखा जाए आदि देखा जाऊ आम कि अबनॉर्मल अच्छी और कि इंजुरी अच्छी और कि डिजीज अच्छी। ठीक अच्छे तो भाजपा आप मैंने बुझीपारे आउ हाँ एथिरे कह रखुच्छे देखो एथिरे आप भावुवे कि पाराचूट रिफ्लेक्स तो पाराचूट रिफ्लेक्स ये जमा भी हेनी कारण पाराचूट रिफ्लेक्स कौन आपको मुझे देखे दूसरी देखु तो देखो पाराचूट रिफ्लेक्स कौन ना एलिसिटेड बाय होल्डिंग द बेबी
ଇନ୍ ଭେଣ୍ଟ୍ରାଲ ସସ୍ପେନସନ୍ ୱିଥ୍ ଦ ହେଡ୍ ଡାଉନ୍ ଏକ୍ସଟେନସନ୍ ଅଫ୍ ଦି ଆର୍ମସ୍ ସୁଡ୍ ଅକର୍ ଟୁ ପ୍ରୋଟେକ୍ଟ ଦ ହେଡ୍ ଦିସ୍ ଇଜ୍ ପ୍ରୋଟେକ୍ଟିଭ୍ ରିଫ୍ଲେକ୍ସ ଆଣ୍ଡ ଆପିୟର୍ସ ଆଟ୍ ସିକ୍ସ ମନ୍ଥସ୍ ଆଣ୍ଡ ନେଭର୍ ଡିସ୍ଆପିୟର୍ସ ତ କ'ଣ କହିଲା ନା ବେବିକୁ ଯଦି ଆମେ ଓଲ୍ଟା କରିଦେବା ବା ଆମେ ତାକୁ ତଳକୁ ନେବାକୁ ଚେଷ୍ଟା କରିବା ସିଏ କ'ଣ କରେ କାଳେ ତା'ର ଇଞ୍ଜୁରୀ ହେବ ହେଡ୍କୁ ସିଏ କ'ଣ କରେ ନା ତା ଆର୍ମ ଆଉ ଲେଗ୍କୁ ମାନେ ତଳକୁ କରିଦିଏ ଏକ୍ସଟେନସନ୍ କରିଦିଏ ଯେଉଁଟାକି ମାନେ ଇଞ୍ଜୁରୀ ଆଉ ହେବନି ହେଡ୍କୁ ବୋଲି ତ ଆମେ ତାକୁ କେଉଁ ରିଫ୍ଲେକ୍ସ କହୁ ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ପାରାଚୁଟ୍ ରିଫ୍ଲେକ୍ସ ତ ସବୁକୁ ଆପଣମାନେ ନିଶ୍ଚିନ୍ତ ନୋଟ୍ କରି ରଖନ୍ତୁ ଆପଣଙ୍କ ପାଇଁ ଗୋଟେ ଗୋଲ୍ଡେନ୍ ପଏଣ୍ଟ ହିସାବରେ କାମ ଦେବ ଠିକ୍ ଅଛି ତ ନେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ଯିବା ତ ନେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ଯେଉଁଟାକି ଆପଣଙ୍କ ପାଇଁ ଆଜି ଦେଖନ୍ତୁ ନେମ୍ ଅଫ୍ ଦି ପୋଜିସନ୍ ସୋନ୍ ବିଲୋ ତ ଏଇ ଯେଉଁ ପୋଜିସନ୍ଟି ଆପଣଙ୍କୁ ବତେଇବାର ଅଛି କି ଏଇଟା କେଉଁ ପୋଜିସନ୍ ଠିକ୍ ଅଛି ଦେଖିବା କେତେ ପିଲା ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ ଦେଉଛନ୍ତି ଆଉ ତାଙ୍କ ପାଠ ପାଇଁ ସେ କେତେ କନ୍ସର୍ନ ଅଛନ୍ତି ଠିକ୍ ଅଛି ତ ଦେଖନ୍ତୁ ତ ଅପସନ୍ ଦେଖନ୍ତୁ ଅପସନ୍ କ'ଣ ଦେଇଛି ନା ଏଇଟା ହାଇ ଫାଉଲର୍ସ ପୋଜିସନ୍ ନା ଏଇଟା ସେମି ଫାଉଲର୍ସ ପୋଜିସନ୍ ନା ଏଇଟା ଅର୍ଥୋପେନିକ୍ ପୋଜିସନ୍ ନା ଏଇଟା ଲୋ ଫାଉଲର୍ସ ପୋଜିସନ୍ ଠିକ୍ ଅଛି ତ ଏଇ ଚାରିଟି ଅପସନ୍ ଦେଖି ନିଅନ୍ତୁ ତ ଆର ଏଇଟା ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ କ'ଣ ହେବ ଭଲସେ ଇମେଜ୍ ଦେଖନ୍ତୁ ତାପରେ ଯଦି ଆପଣଙ୍କୁ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ ଜଣା ଅଛି ତଳେ ନିଶ୍ଚିନ୍ତ କମେଣ୍ଟ କରିଦିଅନ୍ତୁ ମୁଁ ଆପଣଙ୍କର 100% ରିପ୍ଲାଏ ଦେବି ଠିକ୍ ଅଛି ତ ଦେଖିବା କେତେ ପିଲା ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ ଦେଉଛନ୍ତି ଦେନ୍ ଯଦି ଆର ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ ଜଣା ନାହିଁ ଆପଣମାନେ ନେକ୍ସଟ ଭିଡ଼ିଓକୁ ୱେଟ୍ କରନ୍ତୁ ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ ଏକ୍ସପ୍ଲେନେସନ୍ ସହ ଆର ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ କହିଦେବି ଆପଣଙ୍କୁ କମେଣ୍ଟ କରିବାର ଅଛି ଆପଣଙ୍କ କମେଣ୍ଟ ଅପେକ୍ଷାରେ ମୁଁ ରହିଲି ଠିକ୍ ଅଛି ତ ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି କମେଣ୍ଟ କରିଦିଅନ୍ତୁ ତ ନେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚନକୁ ଯିବା ନେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚନ ଦେଖନ୍ତୁ କ'ଣ ଦେଇଛି 5 ନା ଆଇଡେଣ୍ଟିଫାଏ ଦ ଇନ୍ଷ୍ଟ୍ରୁମେଣ୍ଟ ସୋନ୍ ଇନ୍ ଦ ଫଟୋଗ୍ରାଫ୍ ତ ଏଇ ଯେଉଁ ଇନ୍ଷ୍ଟ୍ରୁମେଣ୍ଟଟି ଆମର କ'ଣ ଆପଣଙ୍କୁ କହିବାର ଅଛି ଭଲସେ ଦେଖନ୍ତୁ ଇମେଜ୍ଟି ତ ଏଇ ଇନ୍ଷ୍ଟ୍ରୁମେଣ୍ଟ ଆମର କ'ଣ ତ ଅପସନ୍ ଦେଖିଦେଉଛି ଅପସନ୍ ଦେଖନ୍ତୁ ଏ ଇମେଜ୍ଟି ଆମର ଡୋୟର୍ସ ରିଟ୍ରାକ୍ଟର ନା କକସ୍ ରିଟ୍ରାକ୍ଟର ନା ପିନାଡ଼ ଷ୍ଟେଥୋସ୍କୋପ୍ ନା ସର୍କମ୍ସନ୍ କ୍ଲାମ୍ପ ଠିକ୍ ଅଛି ତ ଭଲସେ ଇମେଜ୍ଟି ଦେଖନ୍ତୁ ଇମେଜ୍ଟି କ'ଣ ଦେଇଛି ନା ଏଇଭଳି ଦେଇଛି କି ଗୋଟେ ଗୋଲ୍ ବା ଗୋଟେ ଫନେଲ୍ ଟାଇପ୍ର ଦେଇଛି ଠିକ୍ ଅଛି ତ ଏଇଟା ଆମର କେଉଁ ଇମେଜ୍ ଡୋୟର୍ସ ରିଟ୍ରାକ୍ଟର ନା କସ୍କସ୍ ରିଟ୍ରାକ୍ଟର ନା ପିନାଡ଼ ଷ୍ଟେଥୋସ୍କୋପ୍ ନା ସର୍କମ୍ସନ୍ କ୍ଲାମ୍ପ ଠିକ୍ ଅଛି ଯଦି ଆପଣଙ୍କୁ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ ଜଣା ଅଛି ତ ତଳେ ନିଶ୍ଚିନ୍ତ କମେଣ୍ଟ କରିଦିଅନ୍ତୁ ତ ଆର ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ କ'ଣ ହେବ ଦ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ ଇଜ୍ ପିନାର୍ ଷ୍ଟେଥୋସ୍କୋପ୍ ଠିକ୍ ଅଛି ତ ଜମାଇ ଭୁଲିବେନି ତ ଏମିତି ଇମେଜ୍ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ଆମର ବହୁତ ଆସେ ଦେଖନ୍ତୁ ଏଇଟା ଆମର କ'ଣ ପିନାର୍ ଷ୍ଟେଥୋସ୍କୋପ୍ ଯେଉଁଟାକି ଆମର କ'ଣ ହୁଏ ନା ଫିଟାଲ୍ ହାର୍ଟ ସାଉଣ୍ଡକୁ ଆମର ଶୁଣିବାରେ ହେଲ୍ପ କରାଇଥାଏ ଠିକ୍ ଅଛି ତ ଆପଣଙ୍କୁ ମୁଁ ଏକ୍ସପ୍ଲେନେସନ୍ରେ ପୁରା ଫୁଲି ଡିଟେଲ୍ସ କହିଦେଉଛି ଦେଖନ୍ତୁ କ'ଣ କହିଲା ନା ଏ ପିନାର୍ ହର୍ନ ଅର୍ ପିନାର୍ ଷ୍ଟେଥୋସ୍କୋପ୍ ଇଜ୍ ଏ ଟାଇପ୍ ଅଫ୍ ଷ୍ଟେଥୋସ୍କୋପ୍ ୟୁଜ୍ ଟୁ ଲିସିନ୍ ଟୁ ଦ ହାର୍ଟ ଅଫ୍ ଦି ଫିଟସ୍ ଡ୍ୟୁରିଂ ପ୍ରେଗନାନ୍ସି ଇଟ୍ ଇଜ୍ ଏ ହୋଲୋ ହର୍ନ ଅଫନ୍ ମେଡ୍ ଅଫ୍ ଉଡ୍ ଅର୍ ମେଟାଲ୍ ଏବାଉଟ୍ 8 inches ଲଙ୍ଗ୍ ଇଟ୍ ଫଙ୍କସନ୍ସ ସିମିଲାର୍ଲି ଟୁ ୱାନ୍ ଇୟର୍ ଟ୍ରମ୍ପେଟ୍ ବାଇ ଆମ୍ପ୍ଲିଫାଇଙ୍ଗ ସାଉଣ୍ଡ ଠିକ୍ ଅଛି ତ ଏଇଟା ଆମର କ'ଣ ହୁଏ ନା ମେନ୍ଲି ଯେତେବେଳେ ଆମର ଫିଟସ୍ରେ ଫିଟସ୍ ଆମର ୱୁମ୍ ଭିତରେ ଥାଏ ବା ପ୍ରେଗନାନ୍ସି ଟାଇମ୍ରେ ଆମର ବେବିର ବା ଫିଟସ୍ର ହାର୍ଟ ରେଟ୍କୁ ଶୁଣିବା ପାଇଁ ଆମର ଏଇ ଯେଉଁ କ'ଣ ହୁଏ ନା ଏଇଟା ୟୁଜ୍ ହୋଇଥାଏ ଯେଉଁଟାକି ପିନାର୍ ଷ୍ଟେଥୋସ୍କୋପ୍ ଠିକ୍ ଅଛି ତ ଇମେଜ୍ଟି ଦେଖନ୍ତୁ ମନେ ରଖନ୍ତୁ ତ ନେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ଦେଖନ୍ତୁ ନେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ଛଅ ନମ୍ବର କ'ଣ ଦେଇଛି ନା ଆଇଡେଣ୍ଟିଫାଏ ଦ ଇମେଜ୍ ତ ଏଇ ଯେଉଁ ଇମେଜ୍ଟି ଦେଇଛି ଆପଣଙ୍କୁ ତା'ର ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ କହିବାର ଅଛି ତ ଅପସନ୍ଟି ଦେଖିଦେଉଛି ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ ଦେଖିଦିଅନ୍ତୁ ତ ଅପସନ୍ କରିଦେଇଛି ନା ଏଇଟା ଆଇରସ୍ ସ୍ପାଚୁଲା ନା ଏଇଟା କସ୍କସ୍ ସ୍ପେକୁଲମ୍ ନା ଏଇଟା ସିମ୍ସ ସ୍ପେକୁଲମ୍ ନା ଡାସ୍ ସର୍ଭିକାଲ୍ ଡାଇଲେଟର୍ ଠିକ୍ ଅଛି ତ ଏଇଟା ଭଲସେ ଦେଖନ୍ତୁ ଏଇ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ଆମର ବହୁତ ରିପିଟେଡ଼୍ ହେଇଛି ଆଉ ମୋଷ୍ଟ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ତ ଜମା ବି ସ୍କିପ୍ କରନ୍ତୁ ନାହିଁ ଭିଡ଼ିଓକୁ ଲାଷ୍ଟ ଯାଇ ଦେଖନ୍ତୁ ତ ଏଇଟା ଆମର କେଉଁ ଇମେଜ୍ ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ଅପସନ୍ ସି ଇଜ୍ ଦ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ସିମ୍ସ ସ୍ପେକୁଲମ୍ ଦେଖନ୍ତୁ ଏ ଇମେଜ୍ଟି ଭଲସେ ଦେଖନ୍ତୁ ଆଉ ମନେ ରଖନ୍ତୁ ତ ଏଇଟା ଆମର ଇମେଜ୍ଟି କ'ଣ ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ସିମ୍ସ ସ୍ପେକୁଲମ୍ ଠିକ୍ ଅଛି ତ ଏଇଟା ଆମର ସିମ୍ସ ସ୍ପେକୁଲମ୍ ଆମର କେଉଁଠି ୟୁଜ୍ ହୁଏ ଆପଣଙ୍କୁ ମୁଁ ଦେଖାଇଦେଉଛି ଏକ୍ସପ୍ଲାନେସନ୍ ଦେଖନ୍ତୁ ସିମ୍ସ ଭାଜାଇନାଲ୍ ସ୍ପେକୁଲମ୍ ଇଜ୍ ଏ ଡବଲ୍ ବ୍ଲେଡେଡ୍ ସର୍ଜିକାଲ୍ ଇନ୍ଷ୍ଟ୍ରୁମେଣ୍ଟ ୟୁଜ୍ ଫର୍ ଏକ୍ଜାମିନିଂ ଦ ଭାଜାଇନା ଆଣ୍ଡ ସର୍ଭିକ୍ସ ଇଟ୍ ୱାଜ୍ ଡେଭଲପ୍ଡ ବାଇ ଜେ ମାରିଅନ୍ ସିମ୍ସ ଆଉଟ୍ ଅଫ୍ ପିଟର୍ସ୍ପୁନ୍ ବଟ୍ ନାଓ ମେ ଡେଜ୍ ଇଟ୍ ଇଜ୍ ମ୍ୟାନୁଫ୍ୟାକ୍ଚର୍ଡ ଅଫ୍ ଆଉଟ୍ ଅଫ୍ ଷ୍ଟେନ୍ଲେସ୍ ଷ୍ଟିଲ୍ ଅର୍ ପ୍ଲାଷ୍ଟିକ୍ ଦ ପ୍ଲାଷ୍ଟିକ୍ ସ୍ପେକୁଲମ୍ ଇଜ୍ ଡିସ୍ପୋଜିବୁଲ୍ ବଟ୍ ଦ ଷ୍ଟେନ୍ଲେସ୍ ଷ୍ଟିଲ୍ ୱାନ୍ ଇଜ୍ ନଟ୍ କ'ଣ କହିଲା ନା ସିମ୍ସ ସ୍ପେକୁଲମ୍ ଭାଜିନାଲ୍ ସ୍ପେକୁଲମ୍ ଆମର କ'ଣ ପାଇଁ ୟୁଜ୍ ହୁଏ ନା ଆମର ଭାଜାଇନାଲ୍ ଆଉ ସର୍ଭିକ୍ସର କିଛି ଏକ୍ଜାମିନେସନ୍ ପାଇଁ ଆମେ ଆକୁ ୟୁଜ୍ କରିଥାଉ ଯେଉଁଟାକି ରହିଲା ସିମ୍ସ ଭାଜାଇନାଲ୍ ସ୍ପେକୁଲମ୍ ତ ଠିକ୍ ଅଛି ଭାବୁଛି ଆପଣମାନେ ବୁଝିପାରିଲେ ଆଉ ଯଦି ଆପଣଙ୍କୁ ଆମ ହାର୍ଡ଼ୱାର୍କକୁ ସପୋର୍ଟ କରିବାର ଅଛି ଦେନ୍ ଆପଣଙ୍କୁ ଯଦି ଭିଡ଼ିଓଟି ଭଲ ଲାଗିଛି ଆମର ପେଟିଏମ୍ ଆଉ ଫୋନ୍ପେ ନମ୍ବର ରହିଲା ଯଦି ଆପଣମାନେ କିଛି ବି ସପୋର୍ଟ କରିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛନ୍ତି ଦେନ୍ ସପୋର୍ଟ କରିପାରିବେ ଠିକ୍ ଅଛି ଦେନ୍ ଆମେ ନେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚନକୁ ଯିବା 7 ଦେଖନ୍ତୁ ଆଇଡେଣ୍ଟିଫାଏ ଦ କଣ୍ଟ୍ରାସେପ୍ଟିଭ୍ ଇନ୍ ଫିଗର୍ ତ ଦେଖନ୍ତୁ ଏଇ ଯେଉଁ ଇମେଜ୍ଟି ଦେଇଛି ତ ସେଇଟା ଆମର କେଉଁ କଣ୍ଟ୍ରାସେପ୍ଟିଭ୍ ଆପଣଙ୍କୁ କହିବାର ଅଛି ତ ଭଲ ଯେ ଭଲସେ ଇମେଜ୍ଟି ଦେଖନ୍ତୁ ଜମା ବି କନଫ୍ୟୁଜନ୍ ନାହିଁ ଆଉ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ ଦିଅନ୍ତୁ ଠିକ୍ ଅଛି ତ ଦେଖନ୍ତୁ ଏଇଟା ଆମର ମେଲ୍ କଣ୍ଡମ୍ ନା ଡାୟାଫାଗ୍ରମ୍ ନା ଫିମେଲ୍ କଣ୍ଡମ୍ ନା ଭାଜାଇନାଲ୍ ରିଙ୍ଗ୍ ଠିକ୍ ଅଛି ତ ଚିତ୍ରଟି ଦେଖନ୍ତୁ ତାପରେ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ ନିଶ୍ଚିନ୍ତ ଅପସନ୍ରୁ ଦିଅନ୍ତୁ
तो ये आम रईट आंसर कौन है दैट इज ऑप्शन सी दैट इज फीमेल कंडम। तो जमा भी कन्फ्यूज हे तो फीमेल कंडम कौन ना आम दुईटी ये रबर टाइप रोटे थाए इलास्टिक टाइप रोटा कि दुईट राउंड थाए जोटा कि गोटे पट आम क्लोज थाए एपट गोटे क्लोज अच्छी देन एपटा ओपन अच्छी जोटा कि आम फीमेल कंडम आ मेल कंडम कौन थाए ना गोटे राउंड थाए ठीक अच्छे आ फीमेल कंडम दुईटा राउंड जमा भी कन्फ्यूज हे तो भाव आपने बुझीपारे तो एक्सप्लेनेशन देखते एक्सप्लेनेशन कौन दे फीमेल कंडम अल्सो नोन आज द फेमिडम और इंटरनल कंडम इज ए बैरियर डिवाइस दैट इज यूज ड्यूरिंग सेक्सुअल इंटरकोर्स आज ए बैरियर कंट्रासेप्टिव टू रिड्यूस द प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रेगनेंसी और ए सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज ठीक अच्छे। तो कौन कहला ना आम फीमेल कंडम कौन पर यूज हुए ना यहाँ आम कौन बोली कही था फेमिडम और इंटरनल कंडम भी कही था जोटा कि गोटे बैरियर डिवाइस जोटा कि सेक्सुअल इंटरकोर्स टाइम यूज हुए कंट्रासेप्टिव टू प्रोड्यूस प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रेगनेंसी आम प्रेगनेंसी को कमेपी यहाँ हेल्प होता है देन और सेक्सुअली ट्रांसमिटेड इनफेक्शन बा एसटीडी को भी आमर एटा बहुत रोकी था प्रिभेन्ट करता है ठीक अच्छे। तो आम नेक्स्ट क्वेश्चन को जी नेक्स्ट क्वेश्चन देखो नेक्स्ट क्वेश्चन कौन अच्छी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन द डायग्राम सोन इन फिगर रिप्रेजेंट देखो ये जो डायग्राम टी आप निश्चिंत देखि बहुत थर देखि देखो यहाँ आम कौन बामें कौन बोली कहू ठीक अच्छे। देखो ये कौन देना आम फर्टाइल पीरियड ओवुलेसन केवे कि सेमी फर्टाइल कि केवे इनफर्टाइल जोटा कि मेन्सुरेसन सब इमेज तो देखु ताको आम कौन बोली कहू ऑप्शन देखु यहाँ हूँ आमर आइडियल ट्यूबोक्टोमी टाइम एस्टिमेशन ना सर्वाइकल म्यूकस पीरियड ना रिदिम मेथड ना नन ऑफ दिज ठीक अच्छे। तो ये चित्रटे देखु यहाँ आमर आम कौ मेथड को पीरियड कौन बोली कही था ठीक अच्छे। तो ये राइट आंसर कौन हम जब आपको जना जितने निश्चित कमेंट कर दिखाँ। तो ये राइट आंसर कौन हम दैट इज ऑप्शन सी द राइट आंसर दैट इज रिदिम मेथड तब तक कौन बोली कहू यू इमेज को आम रिदिम मेथड बोली कहू। तो आपको मुझे देखे यहाँ हूँ आम को मेथड बा रिदिम मेथड टी आम कौन देखो द रिदिम मेथड इज ए फॉर्म ऑफ नेचुरल फैमिली प्लानिंग इट कैन बी डन बाय ट्रैकिंग ए वुमेन्स मेन्सुरेशन साइकिल मॉनिटरिंग बेसल बॉडी टेम्परेचर एंड वाचिंग फॉर चेंजेस टू सर्वाइकल म्यूकस दिस मेथड इज अबाउट 76% इफेक्टिव एट प्रिवेंटिंग प्रेगनेंसी। तो कौन कहला मेनली आपने जानते जोटा कि आम नेचुरल फैमिली प्लानिंग जोटा कि आम कौन मानते क्या देखिए होता है ना मेन्सुरेशन को ठीक अच्छे। कौन कहला ना यहाँ हूँ आम नेचुरल फैमिली प्लानिंग और नेचुरल नेचुरल बैरियर मेथड कौन ना आम कौ क्या देखिक बैरियर करें ओवुलेसन आ मेन्सुरेसन को ठीक अच्छे। तो गोटे फिमेल मान मेन्सुरेसन को देखिक आम एस्टिमेट कर दिन फर्टाइल पीरियड दिन इनफर्टाइल पीरियड ठीक अच्छे। तो यहाँ आम 76% इफेक्टिव 100% नुह तो यहाँ आम क्वाइट यूज करोटा कि आम प्रिभेन्टिंग प्रेगनेंसी प्रेगनेंसी को प्रिभेन्ट करने ठीक अच्छे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन जी दस नंबर क्वेश्चन कौन देती जोटा कि आप इमेज क्वेश्चन थी देखो आइडेंटिफाई द इमेज तो ये इमेज टी आमर कौन तो बहुत कन्फ्यूजिंग क्वेश्चन देखा के राइट आंसर दौरान आपको मुझे ऑप्शन टे देखिए ऑप्शन टे देखो ऑप्शन कौन देती दैट इज एटा हूँ आम डायलिसिस मशीन ना यहाँ नेबुलाइजर मशीन ना ऑक्सीजन मशीन ना सक्सन मशीन ठीक अच्छे। देखा केते पिला राइट आंसर दौंस तो आर राइट आंसर कौन हम तो जल्दी जल्दी जाकर तले कमेंट कर दिंतु मुझ कमेंट अपेक्षार रही आ कमेंटर निश्चिंत रिप्लाई देवी आपंकर। तो आगे भले से इमेज टी देखी देन आपशन देखिकी राइट आंसर दिंतु ठीक अच्छे। तो आपंक कमेंट अपेक्षार रही निश्चिंत कमेंट करेंगे आ पार्टिसिपेट निश्चिंत करेंगे। एगार नंबर क्वेश्चन देखा एगार नंबर क्वेश्चन कौन देती ना आइडेंटिफाई द इंस्ट्रूमेंट बिलो तो ये जो बिलो इंस्ट्रूमेंट टी सर कौ इंस्ट्रूमेंट आपको कहार अच्छी तो ये आपने डे टू डे लाइफ रे निश्चिंत देखिए जब क्लिनिकल सेक्टर में काम करते तो आर राइट आंसर कौन हम ऑप्शन देखिए ऑप्शन देखो यहाँ सर्जिकल ब्लेड ना यहाँ आस्ले प्रोब ना यहाँ मैग्नेटस सीजर ना यहाँ बार्ड पार्कर हैंडल ठीक अच्छे। तो आर राइट आंसर कौन हम ये चारिट ऑप्शन भितर जल्दी जल्दी बाछिक कमेंट कर दिखाँ निश्चिंत आपंकर रिप्लाई देवी। तो आर राइट आंसर कौन हम दैट इज ऑप्शन डी बार्क पार्कर हैंडल जोटा कि आम कौन कहू ना बीपी ब्लेड रो हैंडल ठीक अच्छे। तो बीपी ब्लेड आपने निश्चिंत शुणी जोटा कि आम सर्जिकल स्काल्पेल और सर्जिकल ब्लेड आम जहाँ कहू देखो ये कौन हुए ना ये आम सर्जिकल ब्लेड और सर्जिकल स्काल्पेल और बीपी ब्लेड लगे ठीक अच्छे। तो ये आम बीपी ब्लेड लगे जोटा कि यहाँ कौन रहा ना बीपी हैंडल और आम जो ऑप्शन देता कौन दैट इज बार्ड पार्कर हैंडल ठीक अच्छे। जमा भी कन्फ्यूज हे आपको देखे दूसरी तार यूज टी कौन देखो दिस इज ए रियूजेबुल फ्लाट हैंडल इंटेंडेड फॉर कंबाइंड यूज विथ सर्जिकल ब्लेड्स ऑफ वैरिंग शेप्स एंड साइजेस
द सेफ्टी हैंडल इज डिजाइन फॉर यूज विथ ए कन्वेंशन ब्लेड एंड फीचर्स ए प्रोटेक्टिव सीथ टू मिनिमाइज रिस्क ऑफ द सर्जन एंड आसीस्टान्स व्हाइल पासिंग इंस्ट्रूमेंट। ठीक अच्छे तो कौन कहला ना यहाँ आम सर्जिकल जो सर्जरी हुए से इंस्ट्रूमेंटा यूज हुए जोटा कि आमको कौन कैर ना मिनिमाइज द रिस्क ऑफ सर्जन जो आम इंस्ट्रूमेंट को बढ़ाऊ सर्जन को सेतबाला भी आम हार्मफुल होबार बंस थाए कारण ये आम जेहेतु ब्लेड लगी थाए तो देखो ये इमेज कौन हुए ना ये आम बीपी ब्लेड बा सर्जिकल ब्लेड टे लगी थाए तो यही आम हैंडल रही कौन हुए ना आमको इजिली ट्रांसफर करने हेल्पफुल होता है जोटा कि आम आर यूज। ठीक अच्छे तो भाव जमा भी भूलें तो नेक्स्ट क्वेश्चन को जी बार नंबर क्वेश्चन देखो बार नंबर क्वेश्चन कौन देती ना आइडेंटिफाई दिस प्रोसीजर भलसे एम एस टी देखो यहाँ कौ प्रोसीजर हो कमेंट करार अच्छे तो देखो यहाँ कौ प्रोसीजर हो तो ऑप्शन मुझे आपको देखे दूसरी ऑप्शन देखो यहाँ कोडो सेंटेसिस हो ना अमीनो सेंटेसिस हो ना कोरियोनिक भिलस सैंपलिंग हो ना एम्ब्रियो रिडक्शन हो। ठीक अच्छे तो जमा भी रॉन्ग आंसर देवे भल से एम एस टी देखु राइट आंसर निश्चित कमेंट करूँ। ठीक अच्छे तो यहाँ देखो भल से आग एम एस टी देखे भावी आपचिंत रंग रईट आनसर देपारे देखो ये कौन हो बेबी सैड्रे आमर कौन थाए आपने जानते बेबी सैड्रे आमर कौन थाए दैट इज आमनियोटिक फ्लुइड तो ये कौन हो ना आमनियोटिक फ्लुइड आस्पिरेसन होटा कि आम कौन बोली कहू ना आमनियोटिक फ्लुइड किसी निजी जोटा कि आम कौन बोली कहू दैट इज आमिनो सेंटोसिस। ठीक अच्छे तो आमिनो सेंटोसिस रे कौन हुए ना आमनियोटिक फ्लुइड आम जाकि किसी भी आम एग्जामिनेशन हुए जब आम कि डिफर्मिटी अच्छी किसी भी कंजेनिटल डिजीज अच्छी चाइल्ड रो। ठीक अच्छे तो भाव आपने बुझीपारे तो आपको मुझे एक्सप्लेनेशन देखी दूसरी देखो एक्सप्लेनेशन कौन देती ना आमिनो सेंटोसिस अल्सो रेफर्ड टू आज एन आमिनोटिक फ्लुइड टेस्ट और इनफॉर्मली एंड अमनियन इज ए मेडिकल प्रोसीजर यूज्ड प्राइमरीली इन प्रीनेटल डायग्नोसिस ऑफ क्रोमोसोमल अबनॉर्मलिटीज एंड फिटल इन्फेक्शन एज वेल एज फॉर सेक्स डिटरमिनेशन इन इन दिस प्रोसीजर ए स्मॉल अमाउंट ऑफ अमनियोटिक फ्लुइड व्हिच कंटेन्स फिटल टिश्यू इज सैंपल्ड फ्रॉम द अमनियोटिक सैक सराउंडिंग ए डेवलपिंग फिटस द फिटल डीएनए इज देन एग्जामिन्ड फॉर जेनेटिक अबनॉर्मलिटीज। कौन कहला ना आम आमनियोटिक फ्लुइड किसी आम ड्र हो जाए जोटा कि कौन डिटरमाइन करने डिटरमाइन कर सेक्स डिटरमिनेशन भी कर हुए देन किसी आम क्रोमोसोमल अबनॉर्मलिटी अच्छी भी आम डिटेक्ट कर हुए तो यहाँ आम कौ प्रोसीजर रे हुए दैट इज आमिनो सेंटेसिस। तो ठीक अच्छे तो जमा भी भूलें देखो ये आम कौन हो दैट इज ऑप्शन बी आमिनो सेंटेसिस। ठीक अच्छे तो ये जोटा आपने कन्फ्यूज होते हैं कि कोरियोनिक भिलो सैंपलिंग। ठीक अच्छे तो कोरियोनिक भिलो सैंपलिंग और कोरियोनिक जो आम सैंपलिंग जाता तो कोरियन आम कौट थाए देखो ये प्लासेंटा साइड रे आमर कोरियन थाए जदि आम एटी निडिल इनसीजन होता इनसर्ट होता देन आम कौन बोली कही था ना कोरियोनिक भिलस सैंपलिंग जी जमा भी कन्फ्यूज होनी कोरियोनिक भिलस आउ आमिनो सेंटेसिस। तो आमिनो सेंटेसिस एटी आम बेबी फिटस साइड रे थाए जो आमनियोटिक फ्लुइड थाए से आम ड्र हुए आउ कोरियोनिक आम जो भिलस रहा सैंपलिंग रहा आम प्लासेंटा साइड रे जो आम कोरियोनिक थाए देन आम से ड्र होता है। ठीक अच्छे तो भाव आपने बुझीपारे तो ठीक अच्छे यहाँ था आज भिडियो लास्ट क्वेश्चन तो एमती भिडियो देखिए आम चैनल को सपोर्ट करूँ आदि आपको ये भिडियो किसी भी हेल्पफुल लगी आम हार्डवर्क को सपोर्ट करने आई फोनपे पेटीएम नंबर में किसी भी आपको सपोर्ट देपारे तो ठीक अच्छे जब भिडियो आपको भल लगी निश्चित भिडियो को लाइक करूँ कमेंट करूँ आपंक सांग सहित आपंकर सब ग्रुप्रे भिडियो को सेयार करूँ तो एमती आमको सपोर्ट करता आम आपको यही भाव इंटरेस्ट भिडियो प्रोवाइड करूँ तो ठीक अच्छे नेक्स्ट देखा आगामी एमती गोटे इंटरेस्ट भिडियो सहित आज रही जय जगन्नाथ।